ब्रिलिंक्टस बीएम सिरप। ब्रिलिंक्टस बीएम सिरप का इस्तेमाल खांसी के इलाज में किया जाता है। यह नाक, श्वासनली और फेफड़ों में बलगम को पतला करता है, जिससे खांसी को बाहर निकालना आसान हो जाता है। यह बहती नाक, छींकने, खुजली और आंखों में पानी आने से भी राहत देता है। सामान्य जानकारी प्रत्येक 5 ml में शामिल है। टर्बुटालाइन 2.5 मिलीग्राम, ब्रोमोहेक्सिन 8 मिलीग्राम। निर्माता मार्केटर फ्रेनको इंडियन फार्मास्यूटिकल्स प्राइवेट लिमिटेड। ब्रिलिंक्टस बीएम सिरप के मुख्य इस्तेमाल। ब्रिलिंक्टस बीएम सिरप ब्रोंकाइटिस, ब्रोंकियल अस्थमा, एम्फाइसेमा और ब्रोंकियल पल्मोनरी डिसऑर्डर वाली खांसी से राहत पहुंचाता है। ब्रिलिंक्टस बीएम सिरप दवाओं से मिलकर बना है जो खांसी से राहत दिलाने में मदद करता है। यह वायुमार्ग की मांसपेशियों को आराम देता है और इसे चौड़ा करता है। इससे हवा को अंदर और बाहर जाने में आसानी होती है। ब्रिलिंक्टस बीएम सिरप गाढ़े बलगम को ढीला करने में भी मदद करता है, जिससे खांसी में आसानी होती है। ब्रिलिंक्टस बीएम सिरप एलर्जी के लक्षणों जैसे आंखों से पानी बहना, छींकना, नाक बहना या गले में जलन से भी राहत दिलाएगा। कुल मिलाकर यह आसान सांस लेने में मदद करता है और आपको अपनी दैनिक गतिविधियों को अधिक आसानी से करने में मदद करता है। ब्रिलिंक्टस बीएम के सामान्य दुष्प्रभाव: जी मिचलाना, खट्टी डकार, सूजन, दस्त, चक्कर आना, सिर दर्द, झटके, पसीना आना, त्वचा के लाल चकत्ते, बड़ी हृदय की दर, धड़कन। ब्रिलिंक्टस बीएम सिरप का उपयोग कैसे करें? इस दवा को अपने चिकित्सक द्वारा बताई गई खुराक और अवधि में लें। उपयोग करने से पहले निर्देशों के लिए लेबल की जांच करें। इसे मापने वाले कप से नापें और मुंह से लें। इस्तेमाल से पहले अच्छी तरह हिलाएं। ब्रिलिंक्टस बीएम सिर्फ भोजन के साथ या बिना भोजन किए इसे लिया जा सकता है, लेकिन बेहतर ये होगा कि इसे एक नियत समय पर वरीयता के साथ लिया जाए। ब्रिलिंक्टस बीएम सिर्फ कैसे काम करता है? ब्रिलिंक्टस बीएम सिर्फ 2 दवाओं का एक मिश्रण है, टर्बुटालाइन और ब्रोमोहेक्सिन, जो खांसी से राहत दिलाता है। टर्बुटालाइन एक ब्रोंकोडायलेटर है जो आपके वायुमार्ग में मांसपेशियों को आराम देता है और वायुमार्ग को चौड़ा करता है। ब्रोमोहेक्सिन एक म्यूकोलिटिक है जो बलगम कफ को पतला और ढीला करता है, जिससे खांसी को बाहर निकालना आसान हो जाता है। साथ में वे सांस लेना आसान बनाते हैं। सुरक्षा सलाह: ब्रिलिंक्टस बीएम सिरप के साथ शराब पीना सुरक्षित नहीं होता है। गर्भावस्था के दौरान ब्रिलिंक्टस बीएम सिरप का इस्तेमाल करना संभवतः सुरक्षित है। स्तनपान के दौरान ब्रिलिंक्टस बीएम सिरप के उपयोग पर कोई जानकारी उपलब्ध नहीं है। कृपया अपने चिकित्सक से परामर्श करें। ब्रिलिंक्टस बीएम सिरप के साइड इफेक्ट के रूप में गाड़ी चलाने की आपकी क्षमता प्रभावित हो सकती है। किडनी से जुड़ी बीमारी से पीड़ित मरीज सावधानी के साथ ब्रिलिंक्टस बीएम सिरप का इस्तेमाल करें। लीवर से जुड़ी गंभीर बीमारी से पीड़ित मरीज सावधानी के साथ ब्रिलिंक्टस बीएम सिरप का इस्तेमाल करें। देखने के लिए धन्यवाद। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।